Ladies and gentlemen, this is the best Parliamentarian Awards 2018. Diligently carrying out remarkable work. Moving closer in the same direction, our team joined hands with noted rating agency Asia Post to conduct a survey to span the spectrum of several work profiles and how many Lok Sabha members have contributed to complete assignments. I would now request Mr. Siddharth Mohan to please render a Ganesh Vandana for us so that we can begin the event on an auspicious note. जय जय जी गणराज विद्या सुख दाता धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता जय देव जय देव कौन कहते हैं भगवान आते नहीं कौन कहते हैं भगवान आते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं तुम बुलाते नहीं अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम कौन कहते हैं भगवान सोते नहीं माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं याद आएगी उनको कभी ना कभी याद आएगी उनको कभी ना कभी कृष्ण दर्शन तो देंगे कभी ना कभी कृष्ण दर्शन तो देंगे अभी के अभी The publication has a strong subscriber base of senior bureaucrats and among prominent political and official circles of state and central government, corporate sectors and reputed personalities from different fields. Fame India, ladies and gentlemen, is a journal of class with a readership of the mass. We will now have a short audiovisual presentation on the concept of Fame India. आज 21वीं सदी में राजनीति में समाज में धर्म के भीतर ऐसी कई घटनाएं होती हैं जिनसे आम आदमी के मन में डर और संदेह पैदा हो रहा है ऐसे में ना तो बेहतर रचा जाता है और ना ही अच्छा सोचा जाता है ऐसा लगता है मानो माहौल बिगड़ सा रहा है लेकिन ऐसा नहीं है कि समाज में लोगों ने अच्छा काम करना कम कर दिया है या बंद कर दिया है आज भी बहुत सारे लोग इस देश और समाज में ऐसा कर रहे हैं जो रास्ता दिखाने लायक है जो माहौल और मानस दोनों को बदल सकता है ऐसे ही लोगों और घटनाओं को सामने लाकर माहौल और मानस दोनों को बदलने की कोशिश कर रहा है फेम इंडिया फेम इंडिया नाम है एक विचार का सोच बदलें समाज बदलेगा Honor is far more than recognition. It is an inspiration for many, besides infusing strength to the gifted individual. In order to encourage some of the lawmakers of the country and bring lesser-known parliamentarians to the forefront of public knowledge, the highly charged team of Fame India joined hands with the famous survey agency Asia Post to recognize India's best Lok Sabha members in over 20 different categories. These members were the winners in the 2014 elections. The survey studied their performance, popularity, and their behavior towards the public, towards their constituency. Social contribution, connectivity with the masses, work strategy, implementation of policies, personality, impact on constituency and party, participation in arguments, private bills, Questions raised in Parliament and attendance in the Parliament, these were some of the criteria based on which the survey was conducted. Fame India also runs the Sambhoj Foundation that provides education for underprivileged children. It is a niche media and probably the only media that focuses on positive stories. Shri Uma Shankar Sonthalia himself is a philanthropist and a social worker. I request you, sir, to please deliver the welcome address. Namaskar, adarniya mukhya atithi,
केंद्रीय डॉक्टर हर्षवर्धन जी, श्री अर्जुन राम मेघवाल जी, श्री हरिभाई चौधरी जी, श्री जनार्दन द्विवेदी जी, डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक जी, श्री संदीप मारवा जी, श्री राजीव मिश्रा जी, आप सबों का स्वागत है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और मजबूत लोकतंत्र है। हमारे लोकतांत्रिक मूल्यों और मर्यादा और परंपरा का उदाहरण दुनिया देती है। संसदीय परंपरा इस लोकतंत्र की आत्मा है। सांसद हमारे देश में अच्छी व्यवस्था, अच्छा माहौल और बेहतरी के नायक हैं। लेकिन आज का सच यह है कि आदमी हर गलत और गड़बड़ी के लिए सांसद और नेताओं को जिम्मेदार मानता है। सच्चाई यह है कि हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था में, खासकर आप सांसदों के जरिए ही, बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो सराहनीय है, अनुकरणीय है और जनता के बीच उसका प्रचार प्रसार जरूरी है। जिन बातों से नकारात्मक माहौल बन रहा है, उन बातों को खत्म कर माहौल को और मन को दोनों को बदलना है। इसलिए सबसे जरूरी है नजरिया। फेम इंडिया देश में एक बेहतर सोच और बेहतर नजरिया पैदा करने की कोशिश करता है। फेम इंडिया ने एक लंबे सर्वे और ग्राउंड रिपोर्ट के जरिए उन सांसदों की पहचान की है जिन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र में संसद तक जनसेवा, समाज सेवा, जन जागरण से लेकर लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत करने का शानदार काम किया है। उन्हीं सांसदों में से सर्वश्रेष्ठ का चुनाव इस विशेष सम्मान समारोह के लिए किया गया है। हमें ये लगता है कि सोच बदलिए, समाज बदलेगा। आज इस सांसदों के जरिए सोच बदलेगी जरूर और फिर समाज भी बदलेगा जरूर। धन्यवाद। थैंक यू सो मच मिस्टर सौंथाल। मिस्टर राजीव मिश्रा इज अ वेल नोन मीडिया प्रोफेशनल एंड फाउंडर ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेटिंग काउंसिल ऑफ इंडिया। ही इज करंटली एडिटर इन चीफ ऑफ एशिया पोस्ट। हमारे लिए दिक्कत ये थी कि अब एक सर्वश्रेष्ठ सांसद हम कैसे चुने, क्योंकि वहाँ पे टफ फाइट बहुत था। तो हमने कहा कि हम डिफरेंट वर्टिकल बनाते हैं और इसलिए हमने विभिन्न विषय पे अलग अलग 25 वर्टिकल्स बनाए और उसमें जो श्रेष्ठ सांसद हमें लगे हमने उनको चुना। Mr. Sandeep Marwa, 6 times international record holder in media. He is a filmmaker, an educator, a social worker, a philanthropist, studio owner, and a journalist. Sabhi dishaon se shubh sundar, bhav vichar bhare nit antar, punya dhara ban jaye swarg ye mere yatno se karuna kar. Aaiye aaj ke is shubh avsar par परमपिता परमेश्वर से ये निवेदन करें कि हे परमात्मा, मुझे अच्छी विचारधारा दे, मुझे अच्छी भावनाएं दे, ताकि मैं अच्छे कर्म कर सकूं और अच्छे कर्मों से मैं इस धरती को स्वर्ग का रूप दे सकूं। ऐसा मेरा मानना है और मुझे उम्मीद है कि आप भी मेरे साथ सहमत होंगे। थैंक यू सो मच सर, दैट डेफिनेटली इन्फ्यूज्ड एनर्जी इन ऑल ऑफ अस, आई एम श्योर। इट इज नाउ माय ऑनर टू इंट्रोड्यूस डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक टू ऑल ऑफ यू, लेडीज एंड जेंटलमैन। Dr. Bindeshwar Pathak is a versatile genius who has made path-breaking contribution to society without the power of post or money. He has turned the pages of India's long history of untouchability, social discrimination, and the mass practice of open defecation. I request Dr. Pathak to please say a few words. Tumhare khayal se jo puraskar mila hum samaj ke chahte hain sabhi sansad माननीय है, सबको हम जानते हैं, सबके काम अच्छे हैं। भाई चौधरी हमारे कैंपस में आए हुए हैं, सबको हम जानते हैं, इसलिए हम आज मन नहीं माना कि उनकी बात जरूर बताएं, तो इसलिए हमने कह दिया। ये कार्यक्रम बहुत ही अच्छा है, जितने सांसदों को पुरस्कार मिल रहा है, सबको मेरी तरफ से बहुत बधाई है और ख़ासकर फेम इंडिया को है कि ऐसे कार्यक्रम जरूर करिए कि जो भी समाज में काम करता है, वो राजनीति में हो, जहाँ भी हो, उसके पीठ पर कोई हाथ दे देता है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही धन्यवाद। श्री हरिभाई चौधरी इज द इनकम्बेंट मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर कोल एंड माइंस इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। राजनीति के साथ साथ विविध क्षेत्रों में ऐसे लोग हैं, उनको बाहर लाना चाहिए तो दूसरों को उसकी प्रेरणा मिलेगी। और आज के ये बदलते भारत में आपने सकारात्मक सोच की, इसलिए मैं भारत सरकार की ओर से फेम मीडिया को लाख लाख अभिनंदन देता हूँ और मेरे साथी मित्रों को भी
अभिनंदन और शुभेच्छा कि आप सबसे 25 में आए, ऐसा नंबर वन आए, ऐसे मेरी शुभेच्छा है। थैंक यू वेरी मच। श्री जनार्दन द्विवेदी इज अ रिनाउंड कांग्रेस लीडर एंड वन ऑफ द सीनियर मोस्ट लीडर्स ऑफ द पार्टी। राजनीति अल्पकालिक धर्म है और धर्म दीर्घकालीन राजनीति। मैं कहना यह चाहता हूं, इस कोण से अगर आप देखें उस राजनीति के लिए जिस पर की टीका टिप्पणी बहुत होती है, फेम इंडिया ने एक नया रास्ता और एक तरीका। इट इज नाउ माई ऑनर टू इंट्रोड्यूस श्री अर्जुन राम मेघवाल, हु इज अ बीजेपी लीडर, फॉर्मर पार्टी चीफ व्हिप इन द 16th लोकसभा। Currently, he is Union Minister of State in the Ministry of Water Resource, River Development, Ganga Rejuvenation, and Parliamentary Affairs in the Government of India. एक जो MP होता है, उसके मैं चार भाग मानता हूँ। जो वो संसदीय क्षेत्र में जाता है, तो वो जनप्रतिनिधि होता है। जब वो लोकसभा या राज्यसभा में काम करता है तो वो उस हाउस का सदस्य होता है। जब वो कोई पार्टी के लिए काम करता है तो वो पार्टी का कार्यकर्ता होता है। जब वो लोगों से मिलता है, उनकी समस्याओं का समाधान करता है, उनकी बातें सुनता है, जन सुनवाई करता है, तो मैं उसको पीआर का क्षेत्र कहता हूं, पब्लिक रिलेशन का क्षेत्र। तो एमपी इस तरह से मेरे हिसाब से चार भागों में बंटा हुआ एक सार्वजनिक जीवन का प्राणी होता है और उसको आमतौर पे लोग आलोचनाओं की नजर से ही देखते हैं, लेकिन फेम इंडिया ने इनको प्रशंसा की नजर से देखा। इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, स्वागत और अभिनंदन करता हूं। इट इज नाउ माई ऑनर टू इंट्रोड्यूस आवर चीफ गेस्ट ऑफ दिस आफ्टरनून, डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन इज द इनकम्बेंट मिनिस्टर एट द मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज एंड मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज इन द बीजेपी लेड एनडीए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। I request Dr. Harshvardhan to kindly present the keynote address. मैं सबसे पहले तो अपने इन सब साथियों को हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ, इनका अभिनंदन करता हूँ, क्योंकि आप अच्छा काम तो कर ही रहे हैं, लेकिन अच्छे काम के साथ साथ भाग्य भी आपके साथ साथ आपका जो है सहयोग कर रहा है, क्योंकि जो बहुत सारे लोग बहुत सारा अच्छा काम भी करते हैं, उस अच्छे काम को कहीं पे भी एक प्रकार से रिकॉग्निशन देने का कोई, कम से कम मीडिया में तो कोई बहुत अच्छा मैकेनिज्म नहीं है। तो आई थिंक दिस इज़ ए गुड बिगनिंग दैट हैज़ बीन मेड बाय दिस फेम इंडिया मैगजीन, कि एटलीस्ट आपने एक प्रयास किया है। आई थिंक दिस इज़ नॉट रेलेवेंट कि ये इसको इनाम मिला या उसको मिला। मेरा अपना जो तजुर्बा है कि बड़े से बड़े काम के अंदर जो सबसे बड़ा जो उसको सफल बनाने के लिए जो चीज़ हेल्प करती है वो मोटिवेशन करती है। कोई कितना भी डिफ़िकल्ट काम हो, रूटीन तरीके से नहीं हो रहा, लेकिन अगर आप किसी को मोटिवेट कर दें, एनकरेज कर दें और उसको एक बार ये कह दें कि आप अच्छा काम कर रहे हैं, तो उसको कई गुना उसकी जाए। आई एम श्योर ये जो पार्लियामेंट मेम्बर्स है जिनको आज सम्मानित किया गया, इनको बहुत बूस्ट The first award, Prabhavshali Sansad,
सदन की गरिमा को बढ़ाने के लिए दिस अवार्ड इज बीइंग गिवन टू डॉक्टर किरीट भाई सोलंकी। मैं फेम इंडिया मैगजीन उनके एडिटर श्री सांथालिया जी और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मेरा स्पष्ट मानना है कि इसकी वजह से देश के लोकतंत्र में एक तंदुरुस्त हरीफाई होगी और इस कंपटीशन की वजह से देश का लोकतंत्र और मजबूत होगा। देश के प्रधानमंत्री जी ने नए भारत का निर्माण की जो परिकल्पना की है इसको भी इससे बल मिलेगा। बेजोड़ सांसद हर किसी की सेवा में तत्पर। दिस अवार्ड गोज टू श्री राजेश रंजन एलियस पप्पू यादव। मैं उम्मीद करता हूं कि जिस रूप में मुझे फेम इंडिया के सभी साथियों ने बिहार को गौरवान्वित किया है, मैं उस असीम ऊर्जा के साथ बड़े ही मजबूती के साथ, मैं हमारे एडिटर साहब ने भारतीय होने का गर्व उन्होंने बताया, मैं दो लाइन सिर्फ कहना चाहूँगा, हम सबको पहले मानवतावादी होना पड़ेगा। और जो हमारे वरिष्ठ गार्जियन कांग्रेस के सीनियर लीडर ने कुछ बातें कही, मैं मानवतावादी सोच से ही हम बेहतर भारत निर्माण की कल्पना कर सकते हैं। Our next award, दलित राजनीति के प्रभावशाली हस्ताक्षर डॉक्टर उदित राज। The next award, सदन के सबसे सक्रिय सांसद goes to श्री भैरव प्रसाद मिश्र। The next award, बुलंद इरादे के सफल सांसद श्री रोडमल नागर। The award for इरादे। Our next award, द ऊर्जावान अवार्ड, आसमान छूने का जज्बा रखने वाला दुष्यंत चौटाला। द नेक्स्ट अवार्ड इज द मजबूत अवार्ड, जन सरोकार की मजबूत आवाज। द अवार्ड गोज टू श्री एन के प्रेमचंदन। द नेक्स्ट अवार्ड फॉर हौसला, युवा सोच नई जोश से भरे, गोज टू श्री दीपेंद्र सिंह हुड्डा। द नेक्स्ट अवार्ड लेडीज एंड जेंटलमैन, लोकप्रिय अवार्ड मजबूत इरादे और पक्के विश्वास के धनी श्री ओम बिरला। नेक्स्ट अवार्ड द कर्म योद्धा अवार्ड, संघर्षों से सफलता पाने वाले सांसद श्री चंद्र प्रकाश जोशी। लेडीज एंड जेंटलमैन, द शख्सियत ऑफ द फेम इंडिया श्रेष्ठ सांसद अवार्ड, जन सरोकार के कार्य के लिए प्रसिद्ध श्री वीरेंद्र सिंह मस्त। द नेक्स्ट अवार्ड फॉर जज्बा, क्षेत्रीय विकास को लेकर बेहद जज्बाती श्री अरविंद सावंत। द नेक्स्ट अवार्ड प्रयत्नशील अवार्ड, रविंद्र कुमार जेना। द नेक्स्ट अवार्ड द जागरूक अवार्ड ऑफ द फेम इंडिया श्रेष्ठ सांसद अवार्ड गोज टू श्री पुष्पेंद्र सिंह चंदेल। पूर्वोत्तर के विकास की युवा उम्मीद श्री गौरव गोगोई। द नेक्स्ट अवार्ड फॉर उम्मीद, कामयाबी की नई उम्मीद, द अवार्ड गोज टू श्री शरद त्रिपाठी। लेडीज एंड जेंटलमैन, द नेक्स्ट अवार्ड द सक्रिय अवार्ड, कुशल प्रबंधन क्षमता के धनी, द अवार्ड गोज टू श्री निशिकांत दुबे। द नेक्स्ट अवार्ड द संघर्षशील अवार्ड, छात्र जीवन से ही जन सेवा को समर्पित श्री प्रेम सिंह चंदुमाजरा। द नेक्स्ट अवार्ड द कर्मठ अवार्ड ऑफ द फेम इंडिया श्रेष्ठ सांसद अवार्ड, हर आम और खास के लिए लोकप्रिय श्री रमेश चंद्र कौशिक। एंड फाइनली द अवार्ड फॉर द असरदार सांसद, हर किसी से जुड़ने की कला जानते हैं, द अवार्ड गोज टू श्री सुधीर गुप्ता। अनफॉर्चुनेटली मिस्टर गुप्ता इज नॉट हियर विद अस, बट हिज सिस्टर मिस कला कलानपुरिया इज गोइंग टू बी एक्सेप्टिंग द अवार्ड ऑन हिज बिहाफ। मे आई प्लीज रिक्वेस्ट अ मेमेंटो टू बी प्रेजेंटेड टू आवर चीफ गेस्ट डॉक्टर हर्षवर्धन। अपलॉड
We are coming towards the end of the ceremony. We have heard our leaders speak. We have heard our leaders accept awards. It's been a wonderful afternoon, gentlemen. The next memento for Sri Arjun Ram Meghwal, I request Sri Santhalia and Mr. Rajiv Mishra to please present the award. A memento to Sri Haribhai Chaudhary, Minister of State for Coal and Mines. I request a memento to Dr. Bindeshwar Pathak. A memento to Mr. Sandeep Marwa. A memento being presented to our dignitary, Mr. Sandeep Marwa. A memento to Sri Janardhan Dwivedi. Thank you so much, ladies and gentlemen.